हेलो एवरीवन, आई एम अपूर्वा फ्रॉम तारा किड्स। आज हम फिर से आए हैं कुछ ऐसे सवाल लेके जो पेरेंट्स ने हमसे पूछे हैं उनके बच्चों से रिलेटेड। हेलो सर। गुड इवनिंग अपूर्वा। Good गुड इवनिंग पेरेंट्स। सर, आज मैं कुछ ऐसे सवाल पूछना चाहूँगी जो पेरेंट्स ने हमसे पूछे हैं कि हम आपसे पूछें। सर, पहला सवाल है कि उनके बच्चे के मुंह से स्मेल आती है कभी कभी कफ के दौरान, उससे उस बात का क्या फ़र्क पड़ता है बच्चों पर? देखिए, उसके कई कारण हो सकते हैं। इसे हेलिटोसिस कहते हैं। दांत में कुछ फूड पार्टिकल्स रह जाए तो भी स्मेल आ सकती है। अगर हम कफ के ही पर्सपेक्टिव में इसको देखें तो कफ के दौरान जो स्मेल आने का रीज़न हो सकता है उसके टॉन्सिल में इन्फेक्शन हो, या नाक के पीछे इन्फेक्शन हो गया हो, नाक के पीछे वाला जो टॉन्सिल है उसमें इन्फेक्शन हो गया हो, या साइनोसाइटिस हो रही हो बच्चे को, तो भी उसके मुंह से स्मेल आ सकती है। तो आप उसका इलाज खुद ना करें, अपने बच्चों के डॉक्टर के पास लेके जाएं, उसका चेकअप कराएं। सर, हमारे में एक मिथ है कि माँ के दूध से बच्चे को बुखार या फिर कफ जा सकता है, ऐसा होता है? नहीं, माँ के दूध से कुछ नहीं होता, तो स्टरलाइज दूध है। ये जो कफ कोल्ड की बीमारी है वो टच से और सांस से होती है, और हर बीमारी का एक इंक्यूबेशन पीरियड होता है। इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब होता है कि जैसे आज कीटाणु हमारे शरीर में आया और वो 5 दिन बाद 6 दिन बाद हमारे अंदर बुखार करेगा, तो अगर माँ को कफ कोल्ड हो रहा है तो वो कीटाणु उसके शरीर में 5-6 दिन पहले से मौजूद था, और वो बच्चे के अंदर ऑटोमेटिकली चला गया होगा जब तक वो कफ करके मैनिफेस्ट हुआ मदर के अंदर। तो इस तरह का परहेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और माँ का दूध बिल्कुल सेफ है बच्चे को बुखार में पिलाना। चाहे माँ को बुखार हो या बच्चे को बुखार हो, दोनों ही कंडीशन में बच्चे को दूध पिलाते रहना चाहिए। सर, पेरेंट्स जनरली ये समझते हैं कि 7 डेज़ बाद अगर उनके बच्चे की खांसी ठीक हो गई है तो वो दवाई देना स्टॉप कर देते हैं या डॉक्टर्स के पास विजिट के लिए नहीं जाते हैं। ये प्रैक्टिस सही है या नहीं? देखिए, ये तो डिपेंड करता है। एक तो खांसी की दवाई का कोई खास रोल नहीं है, खांसी खुद ही सही हो जाती है। हाँ, अगर कोई स्पेसिफिक कारण है तब तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए, और जिन बच्चों को एलर्जिक कॉफ है या अस्थमा है उन्हें रेगुलर डॉक्टर के टच में रहना होगा, और डॉक्टर खुद ही बता देते हैं कब आना है। जनरली पेरेंट्स इस बात पे ध्यान नहीं देते, और वो खांसी का ही ट्रीटमेंट कराते हैं, जबकि खांसी के कारण का ट्रीटमेंट करना इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट। अगर खांसी का ट्रीटमेंट वायरल बता रहे हैं डॉक्टर तो फिर कोई जाने की ज़रूरत नहीं है। सर, हमें अवेयरनेस भी नहीं है इस बारे में। कॉमन कोल्ड और फ्लू, इसमें डिफरेंस होता है क्या? कॉमन कोल्ड भी एक वायरल इन्फेक्शन है, फ्लू भी एक वायरल इन्फेक्शन है। फ्लू ज़्यादा कॉमन कोल्ड के लिए बहुत सारे वायरस हैं जो करते हैं, फ्लू उसमें से एक वायरस है। और फ्लू से क्योंकि बहुत सीरियसनेस हुई है तो फ्लू इसलिए फेमस हो गया, और फ्लू के अगेंस्ट वैक्सीन भी मौजूद है जो बच्चों को लगनी चाहिए। क्या सर, कॉमन कोल्ड के लिए भी कोई वैक्सीन अवेलेबल है? कॉमन कोल्ड के लिए एज सच कोई अलग से वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, सिर्फ फ्लू की वैक्सीन अवेलेबल है जो कॉमन कोल्ड में फ़ायदा करती है। सर, हम कंफ्यूज रहते हैं कि कहीं कोल्ड हो गया है बच्चे को तो वो कोविड तो नहीं है, तो उस चीज़ से के लिए हम कैसे बचें? देखिए, इस बात से कंफ्यूज रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, और बहुत ज़्यादा अगर फ्यूचर फोरकास्ट में लगेंगे तो परेशानी रहेंगे। आप अपने डॉक्टर को दिखाइए और अपनी परेशानी डॉक्टर को दे के आ जाइए। जी सर। लेट दिस बी डायग्नोज बाय द डॉक्टर। सर, आज ये सवाल हमसे हमारे श्रोताओं ने पूछे थे। थैंक यू सो मच फॉर दिस सर। आपने हमें इतने विशेष चीज़ें बताई। थैंक यू सो मच पेरेंट्स के भी बिहाफ से, और आप सब हमसे और सवाल पूछ सकते हैं। थैंक यू पेरेंट्स। कल हम फीवर विद रैश, मतलब जिनमें बच्चों के रैश निकल आता है, ऐसे फीवर के बारे में बात करेंगे। थैंक यू।